रेलवे मुख्य सुरक्षा आयुक्त सह महानिरीक्षक रविंद्र शर्मा टोरी जंक्शन पहुंचे। टोरी जंक्शन स्थित आरपीएफ बैरक में सुरक्षा बलों की गार्ड ऑफ ऑनर लिया तथा तत्पश्चात सभी कार्यों की जानकारी ली। उन्होंने कहा कि टोरी शिवपुर बीजी रेल लाइन भी चालू हुई है और कोयले की ढुलाई हो रही है। किसी तरह की कोई अप्रिय घटना न हो, इसके लिए रेलवे सुरक्षा बल के अतिरिक्त बल आरपीएसएफ की जवान भी टोरी जंक्शन में पोस्टिंग की गई है। सुरक्षा में कोई चूक न हो, इसको लेकर रेलवे सुरक्षा के वरीय अधिकारियों का टोरी जंक्शन निरीक्षण किया गया। टोरी आरपीएफ पोस्ट का निरीक्षण, सुरक्षा व्यवस्था के लिए जानकारी। टोरी आरपीएफ बैरक में आयोजित सुरक्षा सम्मेलन में भाग लेने के लिए आला अधिकारी भी सम्मेलन में रहे मौजूद। पेश है हमारे संवाददाता संजीत चौरसिया की रिपोर्ट। सर, टोरी जंक्शन का दौरा को लेकर विशेष प्रायोजन बताएं। टोरी में एक महत्वपूर्ण स्टेशन है और अभी टोरी शिवपुर लाइन भी बनी है और जिसमें कोयले की ढुलाई हुई है और इस क्षेत्र में भी एलडब्ल्यूई गतिविधि या और भी जो क्राइम्स वगैरह है उसको इफेक्टिवली रोकने के लिए हम लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। आरपीएसएफ की कंपनी भी लगाई गई है और इसी के मद्देनज़र निरीक्षण के लिए मैं आया। सर, बीते दिनों उग्रवादी हमला हुई थी टोरी पोल साइडिंग पे, उसको लेकर कितना इफेक्टेड हुआ है आरपीएफ या फिर टोरी रेलवे प्रोजेक्ट? इसमें हम लोगों ने पुलिस मुख्यालय में जो झारखंड पुलिस के वरीय अधिकारियों के साथ समन्वय किया है और स्थानीय पुलिस के द्वारा उसमें काफ़ी कार्रवाई हो रही है कि आगे इस तरह की घटनाओं पर अंकुश है। सर, बीते एक साल के दौरान टोरी का क्या उपलब्धि रहा है आरपीएफ के द्वारा? कितने चेकिंग और क्या कुछ इस पे मामला पे कुछ प्रकाश डाला? टोरी में आरपीएफ का भी पोस्ट बना है, नया पोस्ट है और यहाँ पे इंस्पेक्टर और अन्य स्टाफ को लगाया गया है और यात्रियों की सुरक्षा के लिए काम हो रहा है। स्कॉटिंग भी हो रही है, स्कॉटिंग पार्टी भी आती है और रेलवे एक्ट और अन्य धाराओं में कार्रवाई भी हो रही है और आगे इफेक्टिवली बढ़ाया जाएगा।